जैसे ही सर्दियों का मौसम आता है अक्सर लोगों को सर्दी, सर दर्द, जुकाम, नाक का बहना, सर में दर्द जैसी शिकायत होने लगती है और इन सारी परेशानियों के साथ साथ होने लगती है कफ़ की शिकायत। बहुत सारे लोगों को जैसे ही सर्दियों का मौसम शुरू होता है तो कफ़ बनने की परेशानी होने लगती है जो बड़ी दिक्कत देता है। बार बार खांसी होने की वजह से कई लोगों के सीने में दर्द भी होने लगता है। बार बार खांसी का होना, कफ़ का बनना ये सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। बच्चे हो या बड़े सभी को सर्दियों के मौसम में ये परेशानी होने लगती है। तो आज मैं आपको कफ, सर्दी, खांसी से बचने का ऐसा उपाय बताने वाली हूँ कि अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो आपकी सर्दी खांसी तो दूर होगी ही, साथ ही आपको जो कफ़ की परेशानी है वो भी बहुत जल्दी आपकी ख़त्म हो जाएगी। कितना भी पुराना अगर आपके सीने में कफ़ जमा हो गया है तो वो भी सारा बाहर निकल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले चाहिए आपको गर्म पानी। तो मैंने यहाँ पे 1 गिलास गर्म पानी लिया है। तो इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक वही जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं, तो इसको हम मिक्स कर देंगे। तो आपको इस तरीके से नमक वाला पानी बना लेना है। आपको 2 से 3 गिलास इस तरीके से नमक वाला पानी बनाना है। पानी याद रखिए आपको थोड़ा सा गुनगुना ही लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है पानी आपको। तो इस तरीके से नमक वाला पानी बनाकर आपको 3 से 4 गिलास पी जाने हैं। आपको वॉमिटिंग होगी यानी आपको उल्टी होगी तो आप हो जाने दीजिए। जैसे ही आपको 3-4 गिलास पानी पीकर उल्टी होगी तो आपका सारा कफ बहुत आसानी से बाहर निकल जाएगा। अगर आपको कफ की परेशानी तो आप खुद भी ले सकते हैं। आप 3-4 गिलास पानी पी लीजिए, आपको उल्टी हो जाएगी, सारा कफ बहुत आसानी से आपका बाहर निकल जाएगा। तो अगली चीज आपको यहाँ पे लेनी है कुछ पत्ते तुलसी के, अच्छे से धो लीजिए तुलसी के पत्तों को। लौंग लेना है, आपको अदरक लेना है। तो मैंने अदरक को ग्रेट कर लिया है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो अब इसको मैं उबालने के लिए रख देती हूँ। तो मैंने इसमें गर्म पानी का यूज़ किया तो मैं इसे उबाल लेती हूँ बहुत स्लो गैस पे जब तक ये आधा नहीं रह जाए। तो देखिए मैंने इसको बॉईल कर लिया, तो अब इसे मैं छान लेती हूँ। इसमें आप चाहें तो पुदीने की 1-2 पत्तियां भी डाल सकती हैं। अगर आप इस चाय का सेवन दिन में 3 से 4 बार करती हैं तो बहुत ही जल्दी आपको कफ की परेशानी से छुटकारा मिलेगा और साथ ही आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाती है। सर्दी, खांसी, जुकाम से परेशान है तो आप इस तरीके की चाय बनाकर दिन में 3-4 बार ले सकते हैं। बच्चों को भी दे सकते हैं, बहुत ही जल्दी इसका असर होता है और आपका कफ सारा बाहर निकल आता है। तो अगली चीज़ आपको यहाँ पे लेनी है नींबू का रस। तो मैंने आधा चम्मच नींबू का रस लिया है। तो इसमें हम मिलाने वाले हैं आधा चम्मच शहद का। तो आपको इस तरीके से प्योर हनी इसमें मिक्स कर लेना है। तो ये आपकी रेमेडी बनके तैयार है। आप इसे दिन में 2 या 3 बार लेते हैं तो बहुत जल्दी आपका कफ सारा बाहर निकल आएगा। बच्चों को भी दे सकते हैं, आप खुद भी ले सकते हैं। कफ को बाहर निकालने के लिए नींबू और शहद बहुत ही अच्छी औषधि है, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। आप इसे एक बार आजमा के जरूर देखें, बहुत जल्दी आपकी कफ की सारी परेशानी दूर हो जाएगी। अगली चीज आपको लेनी है यहाँ पे काली मिर्च और लौंग का पाउडर। मैंने इसे तवे पर डाल के थोड़ा सा भून लिया था, फिर इसका मैंने पाउडर बना लिया है। तो इस तरीके से आपको लौंग और काली मिर्च का पाउडर बनाकर स्टोर भी कर लेना है। और जब भी आपको कफ की प्रॉब्लम हो तो आप 1 चम्मच शहद लीजिए और 2 चुटकी उसमें काली मिर्च और लौंग का पाउडर मिलाइए। आप इसे दिन में 2 या 3 बार लेते हैं तो बहुत ही जल्दी आपकी कफ की परेशानी खत्म हो जाएगी। तो अगली चीज़ आपको यहाँ पे लेनी है 4 से 5 काली मिर्च और लेना है आपको यहाँ पे सौंठ। सौंठ बहुत आसानी से आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर मिल जाती है। आप पाउडर की बजाय इस तरीके से साबुत सौंठ ले सकते हैं। तो आपको इसको पीस लेना है। तो मैं इसको दोनों को पीस कर आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से काली मिर्च और सौंठ को मैंने पीस लिया है और अब आपको इसमें 1 चम्मच शहद मिलाना है। तो इस तरीके से शहद मिलाने के बाद ये आपकी बहुत ही अच्छी रेमेडी बनके तैयार है। अगर आपके घर में बच्चों को, बड़ों को सर्दी, खांसी, जुकाम, बलगम की प्रॉब्लम है तो आप इसे दिन में 3 बार दे सकते हैं। बहुत जल्दी आपको फायदा मिलेगा। गले में खराश है वो भी खत्म हो जाएगी, छोटी मोटी सर्दी की प्रॉब्लम है वो भी खत्म हो जाएगी। काली मिर्च और सौंठ इन सारी परेशानियों को बहुत ही जल्दी खत्म कर देती है। तो आप बच्चों, बड़ों सभी को दे सकते हैं। तो अगली चीज आपको लेनी है अदरक। अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है तो इसका मैं रस निकाल लेती हूँ। तो इसके साथ हमें लेना है 1 गिलास गुनगुना पानी और हमें 1 चम्मच इसमें अदरक का रस मिलाना है। तो इस तरीके से आपको मिला के आपको दिन में 2 या 3 बार लेना है।
तो इस तरीके से आप इसे मिक्स करके दिन में 3 बार या 2 बार लेते हैं तो बहुत ही जल्दी आपकी कफ की परेशानी खत्म हो जाएगी। जब भी आपको दिन में पानी की प्यास लगे तो आप इस तरीके से अदरक वाला पानी ले सकते हैं। इससे तो आपको सर्दी खांसी भी नहीं लगेगी और साथ ही आपकी कफ की परेशानी भी दूर होगी। बच्चों को भी जब कभी प्यास लगे, छोटे बच्चे हैं घर में, उनको कफ की परेशानी हो जाती है, तो आप इस तरीके से उन्हें अदरक वाला पानी दे सकते हैं। तो बच्चों की सर्दी खांसी जुकाम कफ की परेशानी भी दूर होगी और आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। आप 1 या 2 लीटर पानी उबाल कर रख लीजिए, उसमें अदरक डालकर आप मिक्स करके रख दीजिए। जब भी घर में आपको या बच्चों को प्यास लगे सर्दी के मौसम में तो आप अदरक वाला पानी दीजिए, आपको सर्दी खांसी कफ की परेशानी कभी होगी ही नहीं। तो इस तरीके की आप घर में रेमेडी बनाकर अगर लेते हैं तो आपको कफ की परेशानी से छुटकारा मिलेगा। या सर्दी के मौसम में बच्चों को, बड़ों को छोटी मोटी सर्दी की परेशानी होती है, कफ की या बलगम की, खांसी की परेशानी होती है, वो भी सारी ख़त्म हो जाएगी। और इसके साथ ही आप दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से भी बचेंगे। बार बार दवाइयाँ लेने से हमारी सेहत पर बुरा असर होता है। तो घर पे रखी हुई चीज़ों का अगर आप यूज़ करते हैं तो जब भी आपको कोई ऐसी परेशानियाँ होती हैं तो आप इन उपायों का यूज़ कर सकते हैं। बहुत जल्दी आपको इन सारी परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। तो कैसी लगी आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए। इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगता, कोई चार्ज नहीं लगता। और आपके जब मैं अच्छे से कमेंट, प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ती हूँ तो मुझे और हौसला मिलता है ताकि मैं ऐसे ही और अच्छी वीडियो बना सकूँ। तो चलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को भी